वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल 24/7 एपी लाइब्रेरी। टुडे वी विल डिस्कस अनदर टॉपिक ऑफ फाइन आर्ट्स ऑफ प्लस वन एंड प्लस टू। दैट इज रिलेटेड टू फंडामेंटल्स ऑफ आर्ट। First two, that were six limbs of Indian art and elements of art, we have done in the previous videos. Now we have principles of art. This is the last topic of fundamentals of art. In this video, we will discuss principles of art. Principles of art are a few important terms that we use while learning and appreciating art. Art ke principles hain jo unko art ki learning mein aur usko appreciate karne mein use karte hain. They are undoubtedly the building blocks of visual art. ये visual art के निर्माण blocks हैं। First is balance. Balance is the arrangement of art elements to produce visual symmetry in a pictorial or a sculptural composition. Balance है जो एक अरेंजमेंट है आर्ट एलिमेंट्स में सिमेट्री को और पिक्टोरियल और स्कल्पचरल कंपोजिशन में सिमेट्री को शो करने के लिए। बैलेंस इज ऑफन रेफर्ड टू एज सिमेट्रिकल असिमेट्रिकल और रेडियल। तो बैलेंस किसी भी टाइप का हो सकता है, सिमेट्रिकल भी हो सकता है एक फिक्स सिमेट्री में, असिमेट्रिकल भी हो सकता है और रेडियल भी हो सकता है। जैसे कि इस पिक्चर में देख रहे हो आप, फर्स्ट में जो बैलेंस है वो सिमेट्रिकल बैलेंस है, सेकंड में असिमेट्रिकल बैलेंस है और थर्ड में रेडियल बैलेंस है। नेक्स्ट प्रिंसिपल ऑफ आर्ट इज एम्फेसाइज और डोमिनेंस। डोमिनेंस इज द एम्फेसाइज ऑफ वन पार्ट ओवर अनदर। डोमिनेंस है जो किसी एक पार्ट का दूसरे के ऊपर प्रभाव है, एक पर्टिकुलर पार्ट पिक्चर में से हाईलाइट होता है। सबॉर्डिनेशन ऑफ अदर रिजल्ट्स, बाकी जो पिक्चर में सब कुछ दिखाया गया है उनमें से कोई एक चीज जिसके बारे में हम पेंटिंग बना रहे हैं वो चीज उभर के सामने आती है। Emphasize refers to the created center of interest or a focal point, the place in an artwork where your eye first lands. किसी भी पेंटिंग को देखने के बाद जब आईज हैं वो वहाँ पे फिक्स होंगी जो उस पेंटिंग में दिखाया गया है, जो उस पेंटिंग में डोमिनेंट है। It occurs when the artist manipulates the elements of art so that your eye is drawn to a particular area. In the following pictures, the artist has used the space and color contrasts to create the desired emphasis. In these two pictures, we can see clearly. In first, hole is dominant. When we see this picture, our eye will fix on a hole, on this hole. In second picture, colored circular shape is there. Our eye will fix on this part. So these two are the dominant parts of these two pictures. Rhythm and movement. Rhythm is the repetition of art.
Rhythm is the repetition of art elements, providing progressive and related movement. Rhythm है जो वो किसी भी art elements को repeat रखने के लिए उसको progress और movement प्रदान करती है. When we see an artwork, consciously or subconsciously, our eyes move in a rhythm. Rhythm or movement refers to the suggestion of motion through the use of various elements. Sometimes a pattern, repetition or reoccurrence of a design element, exact or varied, is used, which establishes a visual beat. For example, zebra crossing. ये किसी भी टाइप का पैटर्न हो सकता है, किसी चीज की रेपिटेशन हो सकती है उस पिक्चर में, और रीअकरेंस ऑफ अ डिजाइन हो सकता है. कोई भी डिजाइन बार बार उसमें रीअकर हो सकता है. जैसे आप इन पिक्चर्स में देख रहे हो, जैब्रा क्रॉसिंग की बात हुई है. जैब्रा क्रॉसिंग में सेम डिस्टेंस होता है लाइंस में, और उतने ही डिस्टेंस के बाद सेम टाइप ऑफ लाइंस अकर होती हैं. द नेक्स्ट प्रिंसिपल ऑफ आर्ट इज प्रोपोर्शन और स्केल. प्रोपोर्शन इज द साइज ऑफ पार्ट्स इन रिलेशन टू अ होल और टू वन अनदर. स्केल रेफर्स टू रिलेटिंग साइज टू अ कांस्टेंट, सच एज अ ह्यूमन बॉडी. आवर आईज एंड नोज इन रिलेशन टू आवर फेस, एंड ऑल्सो our face in proportion to our whole body. In a landscape, everything is made in proper proportion and perspective to obtain a sense of realism. The size of the following animals in proportion to each other is very important while sketching them together. Proportion है जो किसी एक painting में किसी चीज का दूसरी चीज के साथ size का difference हो सकता है. जैसे यहाँ पे एग्जांपल दी हुई है ह्यूमन बॉडी की, आईज और नोज का प्रोपोर्शन फेस के साथ फिक्स है. फेस के साथ, फेस के अकॉर्डिंग वो उतने प्रोपोर्शन में बने हुए हैं. और फेस पूरी बॉडी के साथ प्रोपोर्शनेट फॉर्म में है. वैसे ही लैंडस्केप में कोई भी चीज को दिखाने के लिए उसमें साइज का डिफरेंस और दोनों चीजों का एक प्रॉपर प्रोपोर्शन में होना ज्यादा जरूरी है. जैसे कि आप ये पिक्चर देख रहे हो अपनी स्क्रीन पे, डॉग, कैट एंड रैबिट, थ्री एनिमल्स आर देयर इन दिस पिक्चर. If we have to draw all these three in one picture, then we have to draw in various sizes. Dog is bigger than other two animals. Cat is smaller than dog but bigger than rabbit. And rabbit is smaller than the other two animals. ऐसे ही अगर हम एक एलिफेंट की पिक्चर बना रहे हैं और उसके साथ किसी डॉग को या एक सांप को शो कर रहे हैं, तो उसके लिए हमें एलिफेंट को उतने ही प्रोपोर्शन में रखना पड़ेगा, उतना ही बड़ा साइज देना पड़ेगा, ताकि वो क्लियरली उसका साइज शो हो सके पिक्चर में से. नेक्स्ट प्रिंसिपल ऑफ art is harmony or unity. Cezanne, an artist from post-impressionism, stated, when paintings are done right, जब paintings बन जाती हैं, complete हो जाती हैं, harmony appears by itself, तो उस painting में से harmony अपने आप appear होगी. The more numerous and varied they are, the more effect is obtained and agreeable to the eye.
जितना ही ये हार्मनी उसमें ज्यादा होगी उतनी ही आईज उसके साथ जल्दी एग्री करेंगी और जल्दी उसका इफेक्ट है जो वो सामने आएगा। यूनिटी इज अचीव्ड व्हेन द कंपोनेंट्स ऑफ अ वर्क ऑफ आर्ट आर परसीव्ड एज हार्मोनियस गिविंग द वर्क अ सेंस ऑफ कंप्लीशन। इन अ गुड वर्क ऑफ आर्ट ऑल एस्पेक्ट्स क्रिएट अ सॉर्ट ऑफ हार्मनी। हार्मनी इज अचीव्ड इन एनी वर्क बाय यूजिंग सिमिलर और रिलेटेड एलिमेंट्स थ्रू आउट द वर्क। हार्मनी गिव्स एन अनकॉम्प्लिकेटेड लुक टू अ पीस ऑफ आर्ट वर्क। ऑल मास्टरपीसेस एंड ब्यूटी ऑफ नेचर कैन बी टेकन हेयर एज एग्जाम्पल। यहाँ पे हार्मनी को शो करने के लिए सारे के सारे मास्टरपीसेस, सारी अच्छी पेंटिंग्स और ब्यूटी ऑफ नेचर, ये दोनों यहाँ पे एज एन एग्जाम्पल लिए जा सकते हैं हार्मनी को शो करते हुए। नेक्स्ट प्रिंसिपल ऑफ आर्ट इज एब्स्ट्रैक्शन। डिक्शनरी डिफाइंस एब्स्ट्रैक्शन एज एन एक्सप्रेशन और वर्क इन विच अ सब्जेक्ट इज नॉट रियलिस्टिकली प्रेजेंटेड और इवन रिकॉग्नाइज्ड। डिक्शनरी में जो एब्स्ट्रैक्शन की डेफिनेशन है वो है कि एक एब्स्ट्रैक्शन है जो वो एक एक्सप्रेशन है और वर्क है कोई भी जिसमें रियलिस्टिकली प्रेजेंटेशन नहीं हुई, जिसमें कोई भी ऑब्जेक्ट रियल नहीं दिखाया गया, उसको आर्टिफिशियल वे में प्रेजेंट किया गया है। इट एक्चुअली ऑर्गेनाइज्ड एज अ स्टाइल ऑफ आर्ट वेयर इन अ रियलिस्टिक ऑब्जेक्ट वॉज रिड्यूस्ड एब्स्ट्रैक्टेड टू इट्स बेसिक्स ऑफ स्ट्रक्चर। इट इवॉल्व्स आफ्टर अ सीरीज ऑफ रियलिस्टिक वन विद अ फ्लो एंड एक्सपर्टाइज अ कंप्लीट ड्राइंग इज एब्स्ट्रैक्टेड टू इट्स बेसिक एलिमेंट्स लिविंग जस्ट अ जेस्चर ऑफ इट। बाय द लुक ऑफ इट इट फॉलोज अ रिवर्स ऑर्डर ऑफ अ लाइन ड्राइंग टू अ कंप्लीट वर्क। फॉर इंस्टांस सी द एब्स्ट्रैक्शन ऑफ बुल बाय पिकासो इन द फॉलोइंग पिक्चर। एब्स्ट्रैक्शन है जो वो उसको आर्टिफिशियल वे में प्रेजेंटेशन है किसी भी चीज की। जैसे पिकासो की ये पेंटिंग आप स्क्रीन पे देख रहे हो, इसमें पिकासो ने बुल को प्रेजेंट किया है बाय द यूज ऑफ एब्स्ट्रैक्शन। बट इन अ न्यूअर कॉन्सेप्ट द टर्म एब्स्ट्रैक्ट आर्ट इज वाइडली यूज्ड फॉर एनी नॉन फिगरेटिव और नॉन रिप्रेजेंटेशनल आर्ट। इट इज नॉट एनीथिंग स्पेसिफिक और कंक्रीट। इट सिंपली एक्सप्लोर्स द रिलेशनशिप्स ऑफ फॉर्म्स एंड कलर्स कंप्लीटली डिटैच्ड फ्रॉम रियलिटी। ये रियलिटी से बिल्कुल डिस्टेंट है, बिल्कुल दूर है, और कोई भी पिक्चर एब्स्ट्रैक्शन को शो करती हुई उसमें ये भी हो सकता है कि उसमें रियल ऑब्जेक्ट की पहचान भी ना आए। स्टाइलाइजेशन इज एडिशन इम्प्रूवाइजेशन ऑफ आर्टिफिशियल एलिमेंट्स इनटू एन आर्टवर्क टू मेक इट विजुअली अट्रैक्टिव। इट मे नॉट लुक रियल बट इट अपील्स टू द आई। लाइन्स एंड फॉर्म्स आर सिंप्लीफाइड फॉर द सेक ऑफ ऑर्नामेंटेशन। इट इज अ डेकोरेटिव जनरलाइजेशन ऑफ फिगर्स एंड ऑब्जेक्ट्स वेयर दे रिड्यूस टू मोटिव्स एंड पैटर्न्स। फॉर एग्जाम्पल अ स्टाइलाइज्ड सन एंड अ ट्री। जैसे कि आप इस पिक्चर में देख रहे हो, ट्री को और सन को एक अलग स्टाइल में
डिजाइन किया गया है. तो दिस इज कॉल्ड स्टाइलाइजेशन. यहाँ पे स्टाइलाइजेशन प्रिंसिपल यूज किया गया है. समिंग अप, टू लर्न आर्ट और टू एप्रिशिएट आर्ट, नॉलेज ऑफ दीज एलिमेंट्स एंड प्रिंसिपल्स इज मैंडेटरी. किसी भी आर्ट को सीखने के लिए या उसको एप्रिशिएट करने के लिए इन एलिमेंट्स की और प्रिंसिपल्स की नॉलेज मैंडेटरी है, जरूरी है. एज यू प्रोग्रेस इन दिस फील्ड दीज वर्ड्स टेक परमानेंट प्लेस इन योर एक्सप्रेशन एंड लैंग्वेज, गिविंग यू एन एज ओवर ऑल अदर्स हु डू नॉट स्टडी आर्ट. जैसे ही आप आर्टवर्क के फील्ड में प्रोग्रेस करते जाओगे, ये वर्ड्स आपके एक्सप्रेशंस पे और आपकी लैंग्वेज पे परमानेंट प्लेस बना लेंगे और आप में किसी भी आर्टवर्क को एप्रिशिएट करने की, उसको देखने की एबिलिटी ज़्यादा होगी एज कंपैरिजन टू हु डू नॉट स्टडी आर्ट, जिन्होंने स्टडी आर्ट की नहीं की हुई. दिस वॉज ऑल अबाउट द प्रिंसिपल्स ऑफ आर्ट. नाउ वी हैव कंप्लीटेड ऑल थ्री फंडामेंटल्स ऑफ आर्ट. टू फर्स्ट टू वी हैव डिस्कस्ड इन आवर प्रीवियस वीडियोज एंड थर्ड वन वी हैव डिस्कस्ड इन दिस वीडियो. Now subscribe our channel 24/7 AP Library for more videos and press the bell icon for instant notifications for our next videos. We will be soon again with you with our next video. Thank you.